हेलो दोस्तों, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इस लैपटॉप में क्या करने वाले हैं, SSD डालने वाले हैं, जो कि लैपकेयर का 128 GB का SSD है, जो कि एचपी के लैपटॉप में डलेगा। ये बहुत ज़्यादा स्लो हो चुका है। विंडो डलने में पूरा का पूरा ये 24 घंटा ले लेता है, इतना स्लो हो गया है। तो सबसे पहले एक स्क्रू ड्राइवर लेंगे और इसमें से यहाँ पे जितने भी नट्स होंगे सारे को निकाल देंगे। तो चलिए बारी बारी से मैं एक एक करके सारा नट निकाल दे रहा हूँ। कीबोर्ड इसका इनबिल्ड है। देखिए दोस्तों, इसका कीबोर्ड इनबिल्ड होता है, जहाँ से इसमें ब्लैक टाइप का मार्क होता है, यहाँ से हम लोग पहले कीबोर्ड ओपन करते हैं। लेकिन नहीं कीबोर्ड, तो हम लोग सारा पहले नट को चेक कर लेते हैं और एक बार ध्यान देते हैं कि नट सारा निकल गया। सारा नट तो निकल गया है। ओपनर है, इसके सारे से आप ओपन कर सकते हैं। सिंपली एक साइड से कहीं भी आपको लगाना है और ऊपर कर देना है। तो जैसे कि देख रहे हैं दोस्तों, ओपन होता जा रहा है। तो दोस्तों, पहले मैं एक चीज़ भूल गया, इसके अंदर से ये निकालना जरूरी था, लेकिन अरे ये क्या, इसके अंदर ये रह गया। ट्राई करते इसको निकालने का। इसके अंदर ये फिक्स दिख रहा है, ये तो निकल नहीं रहा। तो कोई नहीं, ओपन करने की कोशिश करते, बाद में से निकाल लेंगे। देखो, ये बिल्कुल आराम से निकल गया है। और ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर कितनी ज़्यादा डस्टिंग है हो रखी है। तो दोस्तों, फैन के पास तो ऐसा ही डस्टिंग होता रहता है। और ये डस्ट साफ कर लेते हैं और उसको तो हमारा यहाँ पे ओपन हो चुका है, इसको भी हम निकाल लेते हैं। तो हमने यहाँ पे नोट पहले से ओपन करके रखा है, इसको साइड रख लेते हैं। वैसे ओपन इसे करने की ज़रूरत है नहीं, मेनली काम है हमारा हार्ड डिस्क के ऊपर। तो हम लोग आगे की ओर कर लेते हैं और हार्ड डिस्क को निकालते हैं। दोस्तों, हार्ड डिस्क में डेटा होता है जो कि पहले रिकवर कर ले, ताकि कस्टमर आपसे डेटा का डिमांड करे तो फिर वो प्रॉब्लम हो जाएगा निकालने में। तो इसमें खाली ही था, तो इसलिए मैं इसको डायरेक्ट ही चेंज कर दूँ, क्योंकि मैंने पहले इसको फॉर्मेट करके देखा, बहुत स्लो हो रखा है इसके ये। और इसको यहाँ से दोस्तों आप ओपन कर सकते हैं, मोस्टली बाहर से भी कर सकते थे, हमने यहाँ से कर दिया ताकि और बेटर हो। और यहाँ से देखिए स्क्रू है, इसको पहले से यहाँ से स्क्रू नहीं था दोस्तों, अप डाउन करने के लिए था। अप डाउन करके तो मैं इसको निकाल लूँ, ये इस तरह से खुलता है ये साइडों में, इससे इसको बाहर करना है।